बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल डियर फ्रेंड्स। और जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि नेक्स्ट वीडियो भी मेरी वॉच करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि उसमें भी मैं आपके साथ रॉटरडैम के कुछ व्यूज़ जो हैं वो शेयर करूंगी जो कि मैं कैप्चर कर सकी। ये भी एक बहुत बड़ा ब्रिज है जो अभी हमने क्रॉस किया है रॉटरडैम का। रॉटरडैम में काफ़ी सारे ब्रिजेज़ हैं क्योंकि वहाँ पर रिवर है, रिवर स्टॉक, और इसके अलावा बीच भी काफ़ी बड़ा है रॉटरडैम का। मैं रॉटरडैम काफ़ी दफ़ा विज़िट कर चुकी हूँ, लेकिन हमेशा इसी तरह किसी काम के सिलसिले में कोई ना कोई जल्दी में आना पड़ जाता है। तो हम वैसे जैसे कहते हैं कि घूमने के लिए या उस तरह से अभी तक हमारा कोई प्लान नहीं बन सका, क्योंकि कोविड है और फिर वेदर भी जो है ऐसा हो रहा है कि नहीं निकल पा रहे हैं हम। तो देख रहे हैं ना। तो मैंने कहा कि मेरे साथ आप भी एक सिटी का टूर कर लें। और अभी हम आ गए हैं जी सेंट्रम। ये है रॉटरडैम का सेंट्रम। शॉप्स बंद हैं क्योंकि है छुट्टियां थी, फ्राइडे सैटरडे संडे, और जी मंडे को भी ऑफ था, तो मंडे को हम आए थे। ईस्टर की वेकेशंस हुई हुई थी, छुट्टियां हुई हुई थी, और इसी सिलसिले में जो शॉप्स वगैरह हैं वो बंद हैं। और वैसे भी जो है कोविड-19 की वजह से काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस हैं। शॉप्स भी ओपन होती हैं और अपॉइंटमेंट पे हैं। तो बच्चे कर रहे हैं जी अभी इंजॉय, बाहर निकले गाड़ी से कि थोड़ा सा वेदर का वो भी मज़ा ले लें। जब सूरज थोड़ा सा निकलता है ना तो फिर थोड़ा सा वार्म फील होता है, लेकिन जब चला जाता है और बादल आ जाते हैं तो फिर काफ़ी हवा ठंडी हो जाती है एकदम से, और बहुत ज़्यादा जो है वो कोल्ड फील होता है। और ठंड जब होती है तो कोई गरम चीज़ वार्म, और जैसे सूप है या गरम गरम फ्राइज़ भी बहुत अच्छे लगते हैं। क्योंकि देखा होगा सर्दियों में जब हम भी घर में हलवा बना लेते हैं अगर घर पे हों, और यहाँ पकोड़े बन रहे होते हैं, इस तरह की चीज़ें बहुत ही ज़्यादा आपको मज़े की लगती हैं, दिल करता है ऐसी चीज़ खाई जाए। तो ऐसे ही दिल कर रहा था बच्चों का भी और मेरा भी, तो मैंने कहा कि फ्राइज़ ही ले लेते हैं, क्योंकि खाना हम घर जाके खाएंगे। क्योंकि नाश्ता किया था लेट हमने, निकलने से कुछ देर पहले, और फिर आ गए तो भी ये बस फ्राइज़ ही काफ़ी हो जाएंगे। और जी ये है फ्राइज़ की शॉप, और डच में फ्राइज़ को कहते हैं पटाट। तो अभी हम ये ले रहे हैं जी पटाट। ये देखिए केचप के साथ, और बहुत मज़े के थे, बहुत इन्जॉय किया हमने। गरम गरम फ्राइज़ और ठंडी ठंडी हवा। गुड। और जी खाने पीने के काम ख़त्म हो गया और अब हम जा रहे हैं घर वापस। ये देन हाग टू रॉटरडैम काफ़ी लंबी टनल है, और इसको तकरीबन 1 मिनट जो है वो क्रॉसिंग में लगता है अगर आप 100 की स्पीड पे गाड़ी चला रहे हैं तो। मैंने पूरा काउंट डाउन किया था और काउंट किए थे कि कितने मिनट्स जो है वो लगेंगे ये क्रॉस करने में टनल। और
जी जारी है वापसी का सफ़र और दोबारा से जो है वो तेज़ हवा के साथ जो है वो स्नो शुरू हो गई है। पहले तो ऐसे होता है जैसे हेल्स होते हैं, मतलब ओले पड़ते हैं और फिर वो कन्वर्ट हो जाते हैं स्नो फ्लेक्स में, और हवा इतना जैसे स्ट्रॉन्ग होता है उस तरह गाड़ी को बिल्कुल ऐसे हिट कर रही थी। तो ये मुझे यही कह रहे थे कि कभी कभी तो बीच में गाड़ी को संभालना जो है थोड़ा सा हार्ड हो रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा शुक्र है हम खैर खैरियत से घर पहुंच गए थे। और जी एक जो है वो मज़े का दिन गुजरा, काफ़ी सारी एक्साइटमेंट रही। और ये देखिए एकदम से 5 to 4, 4 to 3 और फिर 2 पे टेम्परेचर आ गया है। हम पहुंच गए हैं जी घर, अब जा रहे हैं घर की तरफ। और घर आते ही जो है वो चाय का जो है बहुत ज़्यादा दिल कर रहा था, और मैंने आते ही जो है वो बनाई है चाय, गर्मा गर्म मज़ेदार सी चाय आप देख रहे होंगे। और मैं सुकून से तसल्ली से बैठ के पीऊँगी चाय, और उसके बाद बनाना है मुझे खाना। तो खाना बनाने के लिए मैंने यही सोचा है कि जल्दी भी बन जाए और इजी भी हो, तो वो जल्दी जो काम होता है वो दाल चावल है जो सबसे क्विक बन जाते हैं। तो पहले सबसे मैंने साथ बैठे बैठे तैयार कर लिया है सैलेड, मिक्स सैलेड, और अब मैंने चढ़ा दी है जी एक साइड पे दाल भी। दाल होगी है मेरी रेडी, तड़का लगाने लगी हूँ मैं उसको। अब ये बघाड़ लगा दिया है मैंने दाल को, और बहुत ही मज़े की बनी है दाल। हमारे घर में ये दाल बहुत शौक से खाई जाती है, मेरे बच्चे भी ये खा लेते हैं, तो फिर कोई टेंशन नहीं होती। साथ इसके बनाए हैं मैंने ज़ीरा राइस, तड़के वाले चावल, और वो भी मैंने रखे हुए हैं अभी दम पर। तो अल्हम्दुलिल्लाह खाना भी हो गया है रेडी। तो अभी हम खाएंगे खाना, और क्योंकि लगी है बहुत ज़्यादा भूख। आप लोग भी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा, मेरे व्लॉग को लाइक करना हरगिज़ मत भूलिएगा। और अभी तक जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब टू माय चैनल विद बेल आइकन। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आपके प्यार का, मोहब्बत का और मेरे चैनल पे आने का बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।